क्या आप भी जिद्दी खांसी से परेशान हैं? तो ये नुस्खे ज़रूर अपनाएं। 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर रात को सोते समय इसका सेवन करें। नंबर 2 है अदरक। 1 चम्मच अदरक के रस में 5 सिके हुए लौंग का पाउडर मिलाकर रात को सोते समय इसका सेवन करें। नंबर 3 है हल्दी। दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर इसका सेवन करें व नमक को हल्का भूनकर उसमें हल्दी मिलाकर सोते समय खाएं। नंबर 4 है काली मिर्च। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च और 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। नंबर 5 गुड़। 1 चम्मच गुड़, 1 चम्मच अदरक का जूस, 1 चुटकी हल्दी, 1 चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा जायफल घिस कर इसका काढ़ा पिए। नंबर 6 तुलसी। तुलसी, अदरक, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और हल्दी के काढ़ा का सेवन करें। इन नुस्खों से आपकी जिद्दी से जिद्दी खांसी गायब होगी।